राम राम, जय हिंद। आज के वीडियो में हम बात करेंगे दौड़ते समय अगर तुम्हारे घुटनों में दर्द हो रहा है या फिर आवाज़ आ रही है तो वो कैसे ठीक होगी। परमानेंट ठीक करेंगे, उसमें कोई भी इधर उधर की बात नहीं करेंगे क्योंकि इसीलिए हमने सारी चीज़ें लिख रखी हैं। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ शेयर कर देते हैं। पर्सनल ट्रेनिंग आप किसी भी वैकेंसी के लिए तैयारी कर रहे हो, किसी भी एग्जाम के लिए, आप अभी कितने भी दिन बचे हों आप कमेंट करो, सॉरी आप 72 688 015 78 ये नंबर है जिस पे आप 500 रुपये फीस है एक बार की सिर्फ, ठीक है। इसमें पेमेंट करना है फ़ोन पे या गूगल पे, और उसकी जो डिटेल होगी, ठीक है, उसका स्क्रीनशॉट, किस वैकेंसी के लिए तुम तैयारी कर रहे हो, ये सब तुम्हें भेजना है इस नंबर पे 700 756 30 32। इस नंबर पे तुम्हें भेजनी पूरी डिटेल। पेमेंट इस नंबर पे करनी है, डिटेल इस नंबर पे भेजनी है, ठीक है। ये नंबर नोट कर लो। दूसरी चीज़, इंस्टाग्राम पे फॉलो जरूर कर लेना क्योंकि वहाँ पे डाइट से रिलेटेड तुम्हें डेली वीडियोज़ मिलते रहेंगे। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं दौड़ते समय घुटनों में दर्द है तो हम क्या करें। दौड़ते समय अगर यार तुम्हारे घुटनों में दर्द है वो अलग चीज़ होगी। अगर आवाज़ आ रही है, देखो अगर आवाज़ आ रही है एकदम नॉर्मल है आवाज़। जब घुटने के ऊपर जो जॉइंट में जो ऊपर लेयर होती है उसके बीच में जब जगह बन जाती है तो उसकी आवाज़ होती है, उसको इतना ज़्यादा कंसीडर नहीं कर सकते हैं, नॉर्मल है। अगर स्वेलिंग है उस जगह पे या फिर घुटने पे उस जगह पे स्वेलिंग आ रही है या फिर दर्द हो रहा है, आवाज़ के साथ साथ दर्द हो रहा है, तब ध्यान देने की जरूरत है। तो सबसे पहली एडवाइस यही है कि अगर दर्द नहीं सहन हो रहा है, सबसे पहली चीज़ है डॉक्टर के पास जाओ। तुम लोग यही गलती कर देते हो कि खुद से ट्रीटमेंट करने चालू कर देते हो और फिर दिक्कत ये होती है कि वो चीज़ें बढ़ जाती हैं। तो सबसे पहली राय हम देंगे डॉक्टर के पास जाओ। उससे पहले 2-3 चीज़ें कर सकते हो जो हम बता रहे हैं। 2 वजह होती हैं। सबसे पहला है मेनिस्कस टियर और दूसरा है कार्टिलेज इंजरी। मेनिस्कस टियर का मतलब ये होता है कि आपके घुटने एक शॉक एब्जॉर्बर की तरीके काम करते हैं। आपकी बॉडी का पूरा वेट आता है आपके घुटनों पे, तो जो जॉइंट्स के बीच में वो फ्लूइड होता है वो एक तरीके से काम करता है आपके शॉक एब्जॉर्बर का। यही आपके जो वेट है उसको सेपरेट कर देता है सारी जगह, तो एक जगह पे वो लोड नहीं आता है। तो जब वो टियर हो जाता है तब दिक्कत हो सकती है। दूसरा है कार्टिलेज इंजरी। कार्टिलेज क्या होता है? कवरिंग योर बोन, ये जो तुम्हारी बोन को कवर करते हैं, या फिर ये कहें लिगामेंट ब्रेक हो जाता है जो हड्डियों को आपस में जोड़ते हैं, इस वजह से हो सकता है। लेकिन ये दोनों गंभीर समस्याएं हैं, तो इसमें स्वेलिंग बहुत ज़्यादा होगी और दर्द बहुत ज़्यादा होगा, तो डॉक्टर के बिना ये ठीक नहीं हो पाएगा। हम बात करते हैं नॉर्मल क्या चीज़ें हम कर सकते हैं, कैसे ठीक होगा। सबसे पहला है गो टू डॉक्टर। अगर सूजन भी है, दर्द ज़्यादा है तो डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। दूसरा है फिजिकल थेरेपी। डॉक्टर के पास अगर आप नहीं जाना चाहते हो तो आपको लगता है कि ऐसे ठीक हो जाएगा, तो एक फिजियोथेरेपिस्ट होते हैं, ठीक है, तो वो फिजिकल थेरेपी देते हैं। 200 रुपये पर सेशन लेते हैं, मिनिमम चार्जेस हैं। 3 से 4 सेशन में आपको ठीक कर देते हैं, ठीक है, तो एक बार उनसे मिल सकते हो। इसके अलावा अब आपको क्या ध्यान देने की जरूरत है, ये दोनों चीज़ें तो अपनी उसके बाहर है। आप क्या कर सकते हो, सबसे पहली चीज़ है वार्म अप। जब भी आप कोई भी वर्कआउट फॉलो करो, जब भी किसी रूटीन में एंटर कर रहे हो, सबसे पहली चीज़ है वार्म अप पे ध्यान दो। वार्म अप पे ध्यान देने का मतलब ये है शुरुआत के 5 से 10 मिनट वार्म अप में अच्छे से दो, ठीक है। सबसे पहली चीज़ तुम्हें ये करनी है। दूसरा है नी की स्ट्रेंथ, घुटनों की स्ट्रेंथ आपको बढ़ानी। अब हमें ये लगता है कि घुटने अगर हमारे आवाज़ कर रहे हैं, कुछ भी दिक्कत है तो उनके ऊपर लोड न डालो, ऐसा नहीं है। अगर उस चीज़ को तुम स्ट्रेंथनिंग नहीं करोगे, उसको मजबूत स्ट्रांग नहीं बनाओगे, तो यकीन मानो वो दिन प्रतिदिन बेकार होते चले जाएंगे, फिर ये आवाज़ है दर्द नॉर्मल हो जाएगा। तो नी की स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए सबसे बढ़िया है स्क्वाट करो, और दूसरा है वेटेड स्क्वाट, बारबल रख के स्क्वाट कर सकते हो। सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है घुटनों के लिए। 1-2 एक्सरसाइज और भी हैं जैसे कि वॉल सेट है, और जितनी भी हैं वो सब तुम्हें डिस्क्रिप्शन में वीडियो मिल जाएगा, वो फॉलो कर लेना हफ्ते में 3 दिन, ठीक है। उसके बाद क्या कर सकते हो, कोर एंड हिप्स। अब देखो जब तुम दौड़ रहे हो तो तुम्हारा पेट भी इन्वॉल्व हो रहा है। क्यों? अगर तुम्हारा पेट टाइट नहीं है, ठीक है, चर्बी है या फिर तुम बहुत मोटे हो, तो ये सब लोड कहाँ पे जा रहा है? ये सब लोड घुटनों पे ही जा रहा है, क्योंकि तुम दौड़ रहे हो, जब तुमने एक पैर रखा उसके बाद दूसरा पैर रखा तो जो पूरा प्रेशर है वो घुटना ले रहा है, ठीक है। तो अगला काम यही करना है कि पहले तो कोर टाइट करो, वजन कम करो, और हिप्स मतलब बैक का वर्कआउट, समझ रहे हो, हिप्स मतलब ग्लूट्स, इनका वर्कआउट करना है। ये सारे वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन में हम देंगे। इसके साथ साथ आज आप घुटनों की मसाज भी कर सकते हो जैसे अपने वर्कआउट को ख़त्म करते हो। उसके बाद है जूते। जूते बहुत रोल प्ले करते हैं, जैसे कि हमने बताया कि आपकी बॉडी जो लोड ले रही है उसको सेपरेट बांटना भी पड़ता है, और जूते क्या करता है, इसी चीज़ का काम करते हैं। तो जूते अगर आपके इस तरीके के हैं कि वो कुछ भी लोड ले ही नहीं रहे हैं, आपका डायरेक्ट ज़मीन ये है, आपका पैर ये है, डायरेक्ट कनेक्ट कर पा रहे हो, तो फिर दिक्कत हो सकती है। इस चक्कर में आपको उसके बीच में एक स्पेस बनाना पड़ेगा जूते का। अच्छी क्वालिटी का एक जूता खरीद लो, ठीक है। उसके बाद है नी सपोर्ट। कभी कभी आप नी सपोर्ट, वो आता है ना एक पैड टाइप का आता है, ठीक है, नी सपोर्ट में, तो उसको पहन के भी आप रनिंग कर सकते हो कभी कभी, डेली नहीं कभी कभी। वो भी आपको हील करने में, आपकी जो इंजरी है उसको हील करने में आपकी हेल्प करेगा। उसके बाद है कंप्रेशन। कंप्रेशन के लिए हम सबसे बढ़िया बताएंगे, कई बार क्या होता है स्टिफ हो जाती हैं मसल्स हमारी, इस वजह से भी हो जाता है।
कंप्रेशन का मतलब ये होता है कि वैसे तो कंप्रेशन सॉक्स आते हैं, कंप्रेशन नी के लिए भी आता है, लेकिन आप उतना खर्चा ना करो क्योंकि वो महंगे आते हैं। गर्म पट्टी बांध लो, 15 से 20 मिनट का एक बार बांधो और 2 से 3 घंटे के लिए बांधो। मतलब एक बार तुमने 20 मिनट बांध ली, ये अलग हो गया, अब 10-15 मिनट के लिए छोड़ दो, फिर 20 मिनट के लिए बांध ली। इस तरीके से आप 2 से 3 घंटे के लिए कर सकते हो, ये भी तुम्हें बहुत हेल्प करेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, सोते समय पैर के नीचे जहाँ पे भी घुटनों में दर्द हो रहा है उसके नीचे एक तकिया लगा लो रात में सोते समय, ये भी बहुत हेल्प करेगा। तकिया लगा लोगे तो उससे ये रहेगा, एलिवेशन मिल जाएगा एक, ठीक है, तो जिससे कि आपका घुटना जल्दी रिकवर कर जाएगा। उसके बाद आता है मेन फैक्टर, आता है डाइट का। तुमने सब चीज़ तो कर ली, लेकिन अगर इंटरनल दिक्कत है तुम्हारी, उतना प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पा रहा, तब कोई मतलब नहीं है। तो उसके लिए ओमेगा 3 गुड फैट का सोर्स है, जैसे कि ड्राई फ्रूट्स हो गए, देसी घी हो गया, ये सब कंज्यूम करो। ओमेगा 3 के लिए फिश ऑयल का इस्तेमाल आप कर सकते हो। अगर जो लोग मछली खाते हो उनको नहीं लेना है, जो लोग नहीं खाते वो कैप्सूल भी ले सकते हो। कैल्शियम, विटामिन डी ये दूध से मिल जाएगा, लेकिन ओमेगा 3 तो आपको सप्लीमेंट ही लेना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके लिए आप एक फिश ऑयल कैप्सूल ले लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक हम दे देंगे। जो लोग मछली खाते हैं वो लोग मत लेना, ओवर हो जाएगा फिर, ठीक है। और गुड फैट्स के लिए आप ड्राई फ्रूट्स और देसी घी का इस्तेमाल कर सकते हो। ऐसे ही डिटेल वीडियो अब डेली आएंगे जिसमें कि हम आपको बेसिक से सारी चीज़ें समझाएंगे ताकि तुम्हें रनिंग में कोई दिक्कत ना हो। राम राम, जय हिंद।